अंतरिक्ष की साउंड कैसी होती है। सबसे पहले अंतरिक्ष पूरी तरह से शांत है क्योंकि अंतरिक्ष में कोई हवा नहीं है। यह एक वैक्यूम है और ध्वनि तरंगें वैक्यूम के माध्यम से यात्रा नहीं कर सकती हैं। लेकिन चिंता न करें, वैज्ञानिक अभी भी स्पेस ऑब्जेक्ट्स की ध्वनि को ऑडिबल बना सकते हैं और अब आप सौर मंडल में हमारे ग्रहों की आवाज सुनेंगे।